वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। राम राम सा खम्मा गणी। आज के इस बहुत ही खास दिन में आप सबका स्वागत है। आज 1 जनवरी 2020 है। इसके लिए आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। एंड आज का खास दिन मतलब सबके लिए एक बहुत ही अच्छा दिन होने वाला है, क्योंकि एक नए साल की नई शुरुआत है और ये पहला दिन होता है जिसमें हर कोई अपनी विशेष रखता है या अपने प्लान बनाता है, सेट गोल करता है। इसी तरह सबका दिन मंगलमय जाए। और आज हम जाने वाले हैं जालोर, बिकॉज आज छुट्टी है, आज मेरा एग्ज़ाम है एंड आज मेरी बाइक की सर्विस करानी है। सो फटाफट मिलते हैं अभी थोड़ी देर बाद। आई एम बैक, आई एम रेडी। अभी जस्ट स्नान करके रेडी, एकदम फ्रेश हो गया है और अब निकलेंगे यहाँ से बाहर अपनी बाइक लेके जालोर की तरफ और सर्विस कराएंगे और एग्ज़ाम भी दे के आएंगे साथ साथ में। तब तक के लिए कुछ तैयारी कर लेते हैं। निकलने की तैयारी। ये है मेरा प्यारा सा घर और जिसकी आज सर्विस है और अब इसको करते हैं कोल्ड स्टार्ट। इतनी ठंडी में सुबह सुबह चालू भी नहीं होती ढंग से। तो जूते वगैरह पहन लेते हैं अपने। बाइक हो रही है गर्म, तब तक के लिए अब निकलने वाले हैं घर से। आपको ये सस्मार्ट अच्छे लगे हैं तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ऑनलाइन उसको ऑर्डर कर सकते हैं। और अब बाय बाय, तब तक मिलते हैं अब अगले पार्ट में। फाइनली रिच इन जालोर रिसो होंडा शोरूम, इस सर्विस सेंटर। अभी भी बाइक मतलब कि यहाँ पे एंट्री डलवा दी है। 3 नंबर पे बाइक की एंट्री है, जो लगभग शायद तक 1 बजे तक मिल जाएगी सर्विस में इसकी।
मैं भी अभी घर पे आ चुका हूँ। आई होप आप सबका दिन अच्छा गया होगा। मेरा भी गया, एग्ज़ाम भी बहुत ही अच्छा ही हुआ है। और आगे की वीडियो में आपको नहीं दिखा पाया बाकी, क्योंकि कुछ टेक्निकल इश्यू आ गया था उसमें, जो वीडियो करप्ट हो गया है। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आगे किसी ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।